ਜਾਂ ਕੰਧਾਂ ਅੱਜ ਸਿੱਧੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਵਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਖਲੋਤੇ ਸਨ ਹੱਕ ਸੱਚ ਔਰ ਧਰਮ ਦਾ ਨਾਰਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ। ਪਰ ਸੱਚ ਜਾਣੋ ਕੌਮ ਨੇ ਸਦੀਆਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਸ ਕੱਚੀ ਗੜੀ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੀਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਰਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਸਦਕਾ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਝੁੱਲੇ ਹੋਏ ਝੱਖੜਾਂ ਤੇ ਵਗਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੱਤੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਿਰਸੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਅਦਾ ਕਰਕੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਡੋਲਣ ਤੋਂ ਬਚਾ ਲਿਆ। ਤੋ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮਾਂ ਉਹ ਅਮੀਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਹੋਣ ਤੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਬਣੇ ਹੋਣ। ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਤਾਂ ਕੇਵਲ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਰਸਾ ਇਹ ਹੈ, ਵਿਰਸੇ ਤੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਜੀਉਣਾ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਰਸੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਰਹੇ ਤਾਂ ਸੁਭਾਵਿਕ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਦੇਖ ਮੌਜੂਦ ਰਹੇ ਚਾਹੇ ਨਾ ਰਹੇ, ਪਰ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਕਰਤੱਵ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਪੁਰਖਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਸਦਾ ਹੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਤਸੱਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿਧਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਗੁਰਮਤ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰਕੇ ਸੰਗਤ ਸਾਹਮਣੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਵੇਖੀਦਾ ਹੈ। ਦਾਤਾਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ, ਆਓ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਬਣਾਓ। ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ 11 ਨਵੰਬਰ 1675 ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿਖੇ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਵਿੱਚ 3 ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਈ ਔਰ 2 ਫਤਵੇ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਹੀ ਕਾਜ਼ੀ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਜੱਜ ਹੋਵੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਹੀ ਕਾਜ਼ੀ ਸੀ ਕਾਜ਼ੀ ਅਬਦੁਲ ਵਹਾਬ ਅਲੀ ਗੋਰਾ, ਉਸਨੇ ਫਤਵੇ ਜੋ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ, ਫਤਵਾ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਦੀਆਂ 2 ਮਤਾਂ ਸਨ। ਪਹਿਲੀ ਮਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਭਾਈ ਮਤੀ ਦਾਸ, ਭਾਈ ਸਤੀ ਦਾਸ, ਭਾਈ ਦਿਆਲ ਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਜਲਾਲੂਦੀਨ ਦੀ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਤਿੱਖੀ ਤਲਵਾਰ ਨੇ ਸੀਸ ਧੜ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਕਰਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਫਤਵੇ ਦੀ ਫੈਸਲੇ ਦੀ 2 ਮਤ ਸੀ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਜਿਸਮ ਦੇ 4 ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ 4 ਗੇਟਾਂ ਉੱਪਰ ਟੰਗੇ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ 4 ਗੇਟ ਜਿਸਦਾ ਨਾਂ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਿਖਤ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਗੇਟ, ਲਾਹੌਰੀ ਗੇਟ, ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਗੇਟ ਤੇ ਅਜਮੇਰੀ ਗੇਟ। ਇਹਨਾਂ 4 ਗੇਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਦਾ ਧੜ 4 ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਟੰਗ ਦੇਣ ਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਹੋ ਗਈ। ਭਾਈ ਜੈਤਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਜੀਵਨ ਸਿੰਘ ਕਰਕੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਭਾਈ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਜੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਾਰੇ ਹਾਲਾਤ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਨ, ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਰਹੇ ਸਨ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਬਾਣਾ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜਾ ਉਭਰ ਸਿੱਖ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਿਸਦਾ ਨਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਨਾਨੂ ਜੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਭਾਈ ਬਾਘਾ ਉਸਦਾ ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਭਾਈ ਨਾਨੂ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਮੁਖੀ ਸਿੱਖ ਇਸ ਮਹਾਨ ਸਾਕੇ ਦੇ ਵਰਤ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਤਾ ਪਕਾਇਆ ਕਿ ਜੋ ਸਾਕਾ ਵਰਤਣਾ ਸੀ ਉਹ ਤੇ ਵਰਤ ਚੁੱਕਿਆ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਭਾਣਾ ਵਰਤਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਭਾਵ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਧੜ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਹੈ, ਹਕੂਮਤ ਉਸਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰੇਗੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਉਦਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸੱਚ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਭਰਦਿਆਂ, ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਿਆਂ, ਜ਼ੁਲਮ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਠੀਕਰਾ ਭੰਨਿਆ, ਪਰ ਕੀ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਫਰਜ਼ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹਰ ਇੱਕ ਮਨਮਾਨੀ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਰਹੀਏ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਇਹ ਕਰਮ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਕਰਤੱਵ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਧੜ ਦੀ, ਸਰੀਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਉਦਮ ਕਰੀਏ। ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਖ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ, ਭਾਈ ਨਾਨੂ ਜੀ ਦਾ ਘਰ, ਭਾਈ ਨਾਨੂ ਜੀ, ਭਾਈ ਨਾਨੂ ਦਾ ਭਰਾ ਭਾਈ ਤੁਲਸਾ ਜੀ,
भाई जैदा जी, भाई उदा जी, भाई आग्या राम, ये सारे मुखी सिख ने जिन्हों का इतिहास में जिक्र आया कि इन्होंने रल मिल के आपस में सलाह की। इन्हें चिर इन्हों खबर मिली कि दिल्ली के राय सीना पिंड का रहने वाला एक बड़ा उगा तनाड़ व्यापारी जिहड़ा है, व्यापार करने वाला जिन्हों वणजारा कहा जाता है, वणजारा का अर्थ होंदा जिहड़ा वणज करे, व्यापार करे, बिजनेस करे, जिवें अजकल बहुत वड्डा कोई ट्रांसपोर्टर होवे जिहड़ा इधर का समान उधर लैके वेच के उधर तक इधर ढोंदा होवे तां उसकी बड़ी इज्जत व्यापारी बिजनेसमैन की सभा दे विच समझी जाती है। पुराने समय के अंदर भी टांडे होया करते सन, जो तुम भगत रविदास जी की बाणी पढ़ते हो, को बन जाओ राम को मेरा टांडा ला दिया जाए रे। टांडा कहते हैं बहुत सारे गड्ढे बल्दां नाल खिंचे जाने वाले हुण टांडा कहते हैं, जिन्हां की बहुत ज्यादा गिनती हो। ऊट हुंदे सन, घोड़े सन, खच्चरां सन, गड्ढे सन, ये उस वेले के साधन सन जिन्हां दे माल लद के भाई लखी राय व्यापार करिया करदा सी। इसके पुत्र इसके नाल इस व्यापार में सहायता करते सन। राय सीना इसके वड्डे वडेरिया का नाम सी, जिथे अजकल गुरुद्वारा रकाबगंज साहब दिल्ली विखे मौजूद है। ये भाई लखी राय का घर सी और इतने पिंड का जिहड़ा वसे होया पिंड सी निका जिहा, उसका नाम राय सीना सी। मानो ये पिंड वसाया किसी वेले भाई लखी राय के वड्डे वडेरिया ने और उन्होंने नाम के उत्ते इस पिंड का नाम राय सीना पै गया। अज भी जी रोड उस पास तो जाती है वह नाम राय सीना रोड है ज सीना रोड है। खैर इन्हों पता लग्या कि नारनौल तो भाई लखी राय अपने टांडे समेत जमुना के कंढे उत्ते आकर उन्हें उतारा किया और बड़े इसके नाल सिपाही होया करते सन जिहड़े इसके अपने रखे हुए, क्योंकि दूर दरेडे जो माल ढोया जाता तो उसकी सुरक्षा वास्ते हथियारबंद गार्द भी इन्होंने रखी होंगी सी। एक तनाड़ व्यापारी सी, सरकारी ठेके चुकिया करता सी। इन्होंने भाई लखी राय के नाल संपर्क किया कि यह भाणा ये साका दिल्ली के विच वापरिया है ते गुरु तेग बहादुर साहब महाराज के धड़ की संभाल करने वास्ते कोई ना कोई उद्यम करना चाहिए। अखीर भाई लखी राय ये खानदान जिहड़ा सतवें पातशाह गुरु हर राय साहब महाराज के वक्त इस खानदान ने सिखी धारण की, सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब महाराज सच्चे पातशाह जी के बड़े पूज के श्रद्धालु और श्रद्धावान सिख सन, गुरबाणी और गुरमत को जीवन वाले। भाई लखी राय ने सियाणा होने के नाते, विद्वान होने के नाते, गुरमत के नाल जुड़िया होने के नाते इस व्योंत को प्रवान किया कि जिहड़ा ये टांडा है ये चांदनी चौंक वल दी लजाया जाएगा और जिस वेले किन्ने सारे गड्ढे उधर दी लंघणगे, क्योंकि सरकारी ठेकेदार सी रोकना किसे नहीं सी, उस वेले उद्यम करके हिम्मत करके ते धन गुरु तेग बहादुर साहब महाराज जी का जिहड़ा धड़ है ते सीस है दोवें चुक लै जाण। भाई जैता ते भाई उदा जी की सेवा लगी कि वह सीस की संभाल करनगे। भाई आग्या राम जी, भाई हेमा, भाई हाड़ी ते भाई नगाईया ये तिन्ने ही भाई लखी राय के पुत्र ने। इन्हां दी ड्यूटी लगी कि महाराज का धड़ चुक के गड्ढे विच लदणगे। खैर इन्हां दा वेरवा इतिहासकारां ने नहीं दिता कि किस ढंग नाल कि जुगत नाल इन्हां ने धड़ ते सीस संभालिया, उत्थे जिहड़े सिपाही खड़े सन उन्हां दा की बणिया, पर इतना जरूर इतिहास ने कहा है सीस ते धड़ इस जुगत नाल संभालिया गया। धड़ लिया के अपने घर दे विच रखिया जिथे रकाबगंज गुरुद्वारा है, ये भाई लखी राय का घर है। मैं कई बार सोचता हाँ लोग अपना घर भरने वास्ते दूसरिया के घर अग लाउंदे वेखे गए, लोग अपने घर की चिंता करदे होया दूजिया के घर लुटते वेखे गए, लोग अपने घर नूं सवारन वास्ते सारी जिंदगी बेईमानी झूठ ते पाप करदिया होया अक्सर वेखे जा सकते हैं, पर गुरु साहिबान की सेवा विच त्याग करने वाला बंदा किधरे भी दुनिया के अंदर गया होवे उसनू अपने घर की हमेशा खिच रही है कि वापस हो। केवल इंसान ही नहीं, तुसीं पंछियों वल वेखो वो बड़ा लंबा सफर तय करते हैं,
पर वापस अपने आंगणियां विच परतन दी उन्हां दे अंदर भी तां हुंदी है जिहड़ा उन्हां ने कखां दा घर बनाया हुंदा है। कीड़े मकौड़े तों भी अपने बनाए घर दे विच जा के संतुष्ट हुंदे ने। घर दी खिच केवल इंसान नूं नहीं पशुआं नूं भी है, पंछियां नूं भी है, कीड़े मकौड़ियां नूं भी है। ते इंसान होके अपने घर नाल कोई प्यार ना करे किवें हो सकदा है। जगत अपने घर नूं सवारन लई, अपने घर नूं वधिया बनाउण लई गुनाह तक कर गुजरदा है। पर ऐसे भी इतिहास विच नायक पैदा होए, त्यागी पुरख पैदा होए जिन्हां ने दूजिआं नूं सवारन दी खातर अपने घर बर्बाद करवा लिया। इसे करके सत्कार नाल उहनां दा नाम इतिहास विच दर्ज कीता गया है। इसे करके संसार दे इतिहास विच उहनां नूं प्रणाम कीती गई, उहनां दा नाम लैणा श्रद्धा ते सवाब दा पुन्न दा कर्म समझिआ गया। वेखो भाई लक्की राय दा जिगरा, एक धनाड वपारी है, अपने घर विच सतगुरु जी दा धर लिआ के रख लिआ ते घर नूं समेत समान दे अग ला दित्ती तां कि जदों कोई इह पुछेगा कि की होया तां कह दिआंगा घर नूं अग लग गई। घर नूं अग ला के गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह महाराज जी दे धर दा संस्कार कीता और अज उस जगह दे उत्ते गुरुद्वारा रकाबगंज साहब सुभाई मान है, मन नूं याद दिवारे है। गुरु दे इक प्यारे ने गुरु दे प्यार विच भिज के अपने घर दे सुखां दी और अपने टिकाणे दी परवाह ना करदिआं होइआं गुरु दे प्यार विच अपने घर नूं भी अपने हक्की लांबू ला दित्ता। और तारीख दे अंदर गौर करना, पक्के महिला वालिया की अज निशानदेही नहीं होंदी कि उन्होंने महल कि जगह के उत्ते सन, पर सड़े हुए घर की निशानदेही तारीख ने करके उस जगह नूं एक सिंबल के तौर के उत्ते साडे सामने रख लिया है तां कि संसार वेखे कि यह वो थां है, यह उस त्यागी गुरमुख प्यारे का घर है जिस घर को सवारण लई उह देशां विदेशां विच व्यापार करदा फिरदा है। पर जदों समा आया, सिदक दी गल आई, अणख ते गैरत दी गल आई, अपने गुरु दे अदब दी गल आई तां अपने घर नूं अपने हत्थी साड़ के सवाह भी कर लिया। इच्छा इको ही सी कि गुरु साहिबान जी दे धड़ दी बेअदबी ना होवे और सरकार नूं इह रड़का दित्ती जाए गल कि जुल्म दे खिलाफ जिहड़े प्यार और शांतमई रह के शहादत दे सकदे ने उन्हां दे अंदर संघर्ष दे जज्बे कदे मठे नहीं पैंदे। तू ये चंगियाड़ियां इस तरह नहीं बुझा सकदा जिहड़ियां तू बुझाउणियां चाहुंदा है। दूसरे पासे भाई जैता जी, भाई उदा जी, इन्हां ने महाराज का सीस संभालिया, खारे विच पा के पत्तियां दे नाल ढक के ये आनंदपुर साहब नूं चल पए जिथे 17 नवंबर 1675 नूं हजूर दे सीस दा संस्कार आनंदपुर साहब दी धरती ते कीता गया। भाई लखी राय दे पिता दा नाम भाई बुद्धू सी। 7वें पातशाह दे वेले इस परिवार ने सिक्खी धारण कीती। जेकर तुसीं भाई लखी राय दे पुत्रां दीआं कुरबानियां नूं इतिहास दे पन्नियां दे उत्ते पढ़ो तां सुभावक इस गल दा ज्ञान हो जाएगा कि ऐसे बड़े खानदान ने इतिहास दे पन्नियां दे उत्ते उतरे पए जिन्हां ने अपना आप गुरु की सिखी ते गुरु दे प्यार लई समा आउण दे उत्ते निशावर कर दिता। वैसे ते भाई साहब जी दे 8 पुत्र ने, 7 पुत्र ते इक धी है और भाई लखी राय की जिहड़ी धी उहदा नां इतिहास विच सीतोबाई करके आया, खंडे की पौर छक के उह बसंत कौर बनी। भाई मनी सिंह जी दे नाल उह ब्याही होई सी 1745 ईस्वी दे अंदर। उस महान औरत ने भी गुरु नानक की सिक्खी नूं निभाउंदिआं होइआं जुल्म दे खिलाफ जूझदिआं अपनी शहादत दित्ती है और भाई मनी सिंह वर्गे गुरमुख प्यारे दा संबंध इस खानदान दे नाल इस रूप विच जुड़दा है। 3 पुत्र भाई मनी भाई लखी राय जी दे सिख इतिहास विच शहीद दा रुतबा पा गए। 1700 ईस्वी दे विच 30 अगस्त नूं अजमेर चंद जिहड़ा कि उस वेले बिलासपुर दी रियासत दा राजा सी, 22 धार दीआं रियासतां दे विचों सब तों उघी रियासत बिलासपुर कहलूर दी है। इसने भारी फौज लै के आनंदपुर साहब ते हमला कीता, कई किलिआं ते इसने हमला कीता पर कामयाब ना हो सकिआ।
इसने व्योंत बनाई कि फतेहगढ़ साहब का जिहड़ा किला है फतेहगढ़ किला उस उत्ते हमला किया जाए। तां गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज ने आनंदपुर साहब की सेफ्टी वास्ते सुरक्षा वास्ते किले उसारे सन। जिस वेले अजमेर चंद ने इस किले के उत्ते हमला किया ये किला अजे बन रहा सी मुकम्मल नहीं सी होया। इस किले दे विच जिहड़ा किलेदार नियुक्त किया गया सी उह सी भाई भगवान सिंह ते इहदे नाल सहायक किलेदार की जिहड़ी सेवा दी गई सी उह भाई लखी राय दे पुत्र भाई जवाहर सिंह नूं सौंपी गई सी। पता लग्या कि अजमेर चंद भारी फौज लैके इस जगह दे उत्ते हमला कर रहा है। भाई उदय सिंह जी मदद वास्ते होर सिख लैके आए। ढाई पैर इतिहासकारा ने लिखिया बड़ी खूनी जंग हुई तलवार ते तलवार खड़की और सूरमे फट खा के जमीन के उत्ते लिटदे रहे। सिख अपने गुरु की शान ते अपने गुरु के प्यार वास्ते लड़दे रहे ते एक पासे वह सिपाही सन जिहड़े नौकरियां ते रुतबियां की चाहत विच ते जिहड़े अपने मालकां दे हुक्म नूं वजाउंदिआं तनखाहां दे लालच विच लड़ रहे सन। भला सिदकियां दे सामने रुतबियां की इच्छा वाले किन्ना क चिर खलो सकते सन। यह जंग जदों खत्म होई समेत भाई भगवान सिंह जिहड़ा वड्डा किलेदार सी और भाई जवाहर सिंह भाई लखी राय का पुत्र इस किले की सेवा निभा रहा सी जिहड़ा भाई भगवान सिंह दे नाल उन्हां नूं शहीद पाया गया। हजूर ने धन सिखी कह के दोवां की शहादत को सत्कार दिता। भाई लखी राय का एक होर पुत्र जदों वड्डा घेरा आनंदपुर साहब की धरती नूं पिया कई महीने तक सतगुरु हौली हौली सारे किले खाली करते करते आनंदगढ़ किले दे विच सतगुरु जी जाके विराज गए और उस जगह दे उत्ते अन्न की घाट रोटी की घाट भोजन की घाट साधना की घाट ने मन पूरी तरह के नाल बेबसी कर दिती है। पर सिरकियां दे हौसले नूं यह मुसीबत तोड़ ना सकिया उस विच त्रेड़ ना पा सकिया। बड़ी प्यारी गल इतिहासकारा ने अपने ग्रंथों में लिखी कहते पानी की भी घाट पै जाती तो चार सिख बाहर निकलते दो सिख तलवारा चलाते दो सिख पानी लैके किले के आ जाते। चार सिख पानी को जावै दो जूझै दो पानी लिया। रोटी की घाट है भोजन नहीं मिलता रजवा और सिरक वाले ने अपना जीवन जिहड़ा है वह गुरु नूं समर्पित किया हो। बाणी का एक वाक याद रखना जे भुख दें तो इत ही राजा दुख विच सोख मनाई। असी कई बार सोचते हैं जो गुरु ग्रंथ साहब विच लिखा है कि वह वाकया बंदे की जिंदगी के अंदर कारगर साबित हो सकता है। जिथे बंदा ख्वाहिशां नाल लालच नाल हवस नाल भरिया पिया है बंदा रजिया भी हो भी दूजे को लुट लेना चाहता है कसर नहीं रहन देना चाहता। पर गौर करना जिते निजी गरज कोई पूरी ना हो बंदा भुख नाल दो चार हो रहा हो मुसीबत नाल वाह पा रहा हो ऐसे आदमी के सिरक नूं धन नहीं कहना चाहिए। उन्हों गुरु बाणी ने परोपकारी आख्या जिहड़ा दूसरे के भले लई सच लई न्याय लई हक लई इंसाफ लई तकलीफ सह लवे और अपना आप गवा दे बंदा रजिया भी हो भी कख नहीं छड़दा। पर कमाल है केवल सच हक ते इंसाफ लई और धर्म लई कोई बंदा भुख बर्दाश्त करे कोई बंदा अपने शरीर नूं लहू नुहान करवा लै कोई बंदा अपने तन ते आरा चरवा लवे ये गल्लां बड़ियां वड्डियां ने ये आम नहीं हन। इस करके तो उन्होंने शहीद कहा जाता है और शहीद का जिहड़ा रुतबा है जिहड़ी पदवी है वह बड़ी वड्डी है। खैर और इस लड़ाई दे विच भाई हेम सिंह जिहड़ा कि भाई लखी राय का दूजा पुत्र है जूझद्या होया उसने शहादत का जाम किया। सतगुरु महाराज ने इसकी शहादत को मीह धन सिखी कह के सत्कार दिता है। तीसरा पुत्र जो सिख संघर्ष के भाई लखी राय का शहीद होया वह है भाई नगाइया सिंह। 1709 ईस्वी में इस जंग का बहुत घट जिक्र किया जाता है। 1709 ईस्वी में जदों भाई मनी सिंह जी अमृतसर दरबार साहब समूह की सेवा निभा रहे सन इतों के मुखी सिख गुरु गोबिंद सिंह साहब महाराज वालों भाई मनी सिंह जी थापे गए सन 1698 तो लैके अपनी शहीदी
ईस्वी तक 1734 ईस्वी तक 36 साल बनते हैं। भाई मनी सिंह जी ने दरबार साहब की सेवा की है, अपना घर नहीं भरिया। गौर करना समा आएगा भाई मनी सिंह जी के जीवन बारे थोड़े नाल कुछ विचार सांझे करन दी कोशिश करांगा। इस परिवार ने इन्ने शहीर कौम नूं दित्ते ने, इन्ने मरजीवड़े कौम की झोली दे विच पाए ने। जदों तुसीं भाई मनी सिंह जी का जीवन पढ़ो, जदों कोई माँ अपने पुत्र नूं घरों तोरदी है ना, और गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी च एक बड़ा प्यारा कथन लिखा है, ज्यों जननी गर्भ पालती सुत की कर आसा, वड्डा होए धन खाट दे कर भोग बिलासा। ये है तो एक उदाहरण, पर सतगुरु ने संसार की एक मां की सुरत की गल जी है वो साढ़े नाल सांझी करदे आ कहा कि जदों बच्चा माता के गर्भ में होंदा है, मां सोचती धी पुत्र जो भी पैदा होएगा ये आने वाले समय में बहुत कमाई करेगा, घर खुशहाल होगा, दौलत आएगी, माण सत्कार बढ़ेगा, कुल अगे तुरेगी। पर जिस परिवार को वारी वारी जिस मां और जिस बाप को 7-8 पुत्रां की शहीदी की खबर मिले, गौर करना किड्डी उच्ची मानसिकता और किन्ना सिद्ध होएगा उन्होंने दिलों के अंदर। ये कोई आम बातें नहीं हैं इतिहास दी। गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी के जो लिखा गया है, सिख ने उसनों अपनी जिंदगी जी के प्रतख करके विखाया कि गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी कोई कथा कहानी नहीं है, ना ही गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी कोई मंत्र जाप है, ना ही गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी की पवित्र बाणी कोई कर्मकांड है। एक जिंदा जागता जीवन देने वाली बाणी है, ये मुरदे दिलों में राहत दिंदी है, जिंदगी दिंदी है, ये पापियां नूं परोपकारी बिरति विच बदलदी है, ये सुतियां होईयां जमीरां नूं झंझोड़ के इनकलाब दे राह पाउण वाली दात है। तुसीं गदरी बाबिआं दा 100 साल मना रहे हो, गदरी बाबिआं दी जिंदगी दे उहनां दे अपने लिखे हुए हालात पढ़ के वेखीए, धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज दी बाणी तों किवें उह सदके जांदे ने। धन सतगुरु गुरु गोबिंद सिंह साहिब महाराज 1708 विच ज्योति जोत समाए नंदेड़ विखे 1709 दे विच इक जंग होई अमृतसर दी धरती ते रामसर दे अस्थान ते जिथे अजकल गुरुद्वारा रामसर साहब है। भाई मनी सिंह जी उस वेले अमृतसर की सेवा निभा रहे सन, मुखी सिख सन, और विसाखी ते इकट्ठ उन्होंने सद्या सिखां दा, संगतां आउंदियां सन विसाखी दे उत्ते, और संगत दा दीवान सजदा सी। इत्थे एक चौधरी रहिंदा सी जिहदा नां इतिहास विच चूड़मल करके आया। इहदे दो पुत्तर सन, एक का नाम रामूमल है ते दूसरे का नाम मोहन सिंह है। एक सिख इसका सिंह सज गया, भाई मनी सिंह जी की सेवा में रहिंदा है, वो मोहन सिंह है। दूसरा पुत्र इहदा रामूमल है। इन्हां प्यो पुत्रां दा चूड़मल दा ते रामूमल दा सुभाव बड़ा अथरा है, सिखी नूं ते सिखां नूं दिलों पुज के नफरत करदे ने, नीणियां दे नाल इन्हां दा बड़ा डूंघा संबंध है, संगतां दे जथे आउंदे वेख के इन्हां दे मन नूं बड़ी चेह ते खिझ चढ़दी कि ये सिखड़े फिर भी इकट्ठे हो रहे ने। सिखी नाल दिलों किसे खासे नफरत होण करके कुछ सिख जिहड़े सन शहदूत लैण वास्ते गए, उन्हां नाल कुछ उलझण खड़ी हो गई, और गल करदिआं करदिआं सिखां ने बड़ी निम्रता सहित कहा कि चौधरी जी सानू जो मर्जी कह लो, पर ऐसा कबूल ना बोलना जिहड़ा कि साडे गुरु साहिबान की शान के खिलाफ होवे, क्योंकि ये बड़ियां गल्लां वधा चढ़ा के कर रहा सी। गुरु गोबिंद सिंह साहब जी की शान के खिलाफ इहने कुछ शब्द कहे, सिख बर्दाश्त ना कर सके, उन्होंने कुछ मार कुटाई कर दी रामू मल की। भाई मनी सिंह ने सुनिया भेज के सद्या भी आओ रल मिल के बैठ के मसला हल कर दईए तां कि गल झगड़ा अगे ना वधे, पर यह रुकिया ना। सरकार का चुकया होया कि पट्टी के चौधरी माल गुजार हर साहिब चढ़ा के लै आया फौज समेत अमृतसर। पहली जड़ी झड़प हुई 6 अप्रैल 1709 ईस्वी को अमृतसर की धरती से हुई, जिस में पट्टी का चौधरी हर साहिब भाई तारा सिंह डलवान के बाद हथों मारिया जाता है। और जो इसने वेख्या कि मेरा पहला बार भी खाली चलिया गया, इसने लाहौर के सूबेदार असलम खान को गवर्नर को जाके फरियाद से गुहार की भी तुहाडी नक थले तुहाडी छां थले सिख मेरे नाल वधीकी कर रहे हैं, पट्टी का माल गुजार सिखां के हथों मारिया गया।
ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾ ਸਕੇ। ਅਸਲਮ ਖਾਨ ਨੇ ਦੇਵੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਮੁਲਖਈਆ ਦੇ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਭੇਜਿਆ ਵੀ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸੂਤ ਕਰੇ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਢਾਣੀ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਈ ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ। ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੁਣ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬਹਿਣ ਨਾਲ ਤਾਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਲੜਨਾ ਹੀ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਇਹ ਦੋ ਝੜਪਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਵੀ ਦੇਵਾ ਜੱਟ ਜਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਦੀ ਖਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜਿਆ ਔਰ ਮੈਦਾਨ ਦੋਵਾਂ ਝੜਪਾਂ 'ਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਝੜਪਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਰਾਏ ਦਾ ਤੀਜਾ ਪੁੱਤਰ ਭਾਈ ਨਗਾਹੀਆ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਪੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਭਾਈ ਨਗਾਹੀਆ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਭਾਈ ਅੰਗੜ ਸਿੰਘ ਤੇ ਥਰਾਜ ਸਿੰਘ। ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ 1734 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ ਹੋਈ। ਭਾਈ ਮਨੀ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਿਸ ਕਾਜ਼ੀ ਨੇ ਫਤਵਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਕਰਕੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਭਾਈ ਅੰਗੜ ਸਿੰਘ ਤੇ ਥਰਾਜ ਸਿੰਘ ਉਹ ਬਹਾਦਰ ਸੂਰਮੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉੱਪੜ ਨੂੰ ਫਤਵਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਕਾਜ਼ੀ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਦਾ ਕਜ਼ੀਆ ਮੁਕਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਬਣਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ। ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਹੋਰ ਬਾਤ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂ। ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਰਾਏ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ, ਇੱਕ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਉਹ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਵਾਰਾਂ ਅਤੇ ਕਬਿਰਤ ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਇਹ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਨੂੰ ਨਾਇਕ ਗੁਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਹਜ਼ੂਰੀ ਸਿੱਖ ਸੀ। ਤਿੰਨ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀਆਂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ, ਇੱਕ 1665 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ, ਇੱਕ 1670 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਲੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਤਮਧਾਨ ਤੋਂ ਹੋਈ, ਦੂਸਰੀ ਆਗਰੇ ਤੋਂ ਹੋਈ, ਤੀਸਰੀ ਮਲਕਪੁਰ ਲੰਘਣਾ ਰੋਪੜ ਦੇ ਲਾਗੋਂ ਉੱਥੋਂ ਹੋਈ। ਤੀਸਰੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੋਈ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਤਮਧਾਨ ਵਿਖੇ ਹੋਈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੰਗਲ ਵੱਲ ਨੂੰ ਸੈਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਸਿੱਖਾਂ ਸਮੇਤ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੇ ਸੂਹੀਏ ਨੇ ਆ ਕੇ ਖਬਰ ਦਿੱਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਆਲਮ ਖਾਨ ਹੇਲਾ ਥਾਣੇਦਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਵਾਰੰਟ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਟਿਕਾਣਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਭਾਈ ਮਤੀ ਦਾਸ, ਸਤੀ ਦਾਸ, ਦਿਆਲ ਦਾਸ ਔਰ ਇਹ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ, ਨਾਇਕ ਗੁਰਦਾਸ ਭਤੀਜਾ ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਰਾਏ ਦਾ, ਇਹ ਉਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਆਲਮ ਖਾਨ ਹੇਲਾ ਆਇਆ, ਉਸਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸੀ, 8 ਨਵੰਬਰ ਉਸ ਦਿਨ ਤਰੀਕ ਬਣਦੀ ਹੈ ਔਰ 1665 ਸਨ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਇਸ ਕੈਦ ਵਿੱਚ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੇ 3 ਦਿਨ ਰਹੇ ਔਰ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੇ 3 ਦਿਨ ਦੀ ਕੈਦ ਜਿੱਥੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੱਟੀ ਨਜ਼ਰਬੰਦੀ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਵੀ ਨਾਲ ਨਜ਼ਰਬੰਦੀ ਤੇ ਕੈਦ ਕੱਟੀ। ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਰਾਏ ਦਾ ਭਤੀਜਾ, ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਰਾਏ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਇਸ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੇ 3 ਦਿਨ ਕੈਦ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿੱਥੇ ਵਪਾਰੀ ਰੱਜ ਕੇ ਸੀ, ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਲਿਖਤ ਪੜ੍ਹਤ ਦੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਔਰ ਕਮਾਲ ਦੀ ਬਾਤ ਇਹ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਘਰ, ਆਪਣਾ ਮਾਲੋ ਜ਼ਰ ਇਹ ਵੀ ਭੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਗੁਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਵੀ ਹੁਣ ਤਾਨ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੇ ਬਿਨਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਆਪ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨੇ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਇਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਡਟਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਰੱਜ ਕੇ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀਆਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਚਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਪਾਰੀ ਆਖਿਆ, ਵਣਜਾਰੇ ਆਖਿਆ। ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਵਪਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਜੌਬ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਰਤ ਵਿੱਚ ਲੱਗਾ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਜੇ ਅਸੂਲਨ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੀਵ ਹਾਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸਾਡਾ ਜੀਵਨ ਇੱਕ ਵਪਾਰੀਆਂ ਵਰਗਾ ਜੀਵਨ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਇਸ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਵਣਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੁਰਿਆਈ ਖੱਟ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਚੰਗਿਆਈ ਖੱਟ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ, ਸਟੋਰ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਪੈਸਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਪੈਸੇ ਅਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ
और उतों कोई ना कोई चीज जी सू चाहिए असं लैके आने साढ़े को जी रास है जो असं खर्च कर रहे साढ़े सह ने साढ़े श्वास सास ने यह खर्च हो रहे हैं और इन्ह सह कोई बंदा बुराई कट्ठी करी जा रहा अपनी जिंदगी दे अंदर कोई चंगयाई कट्ठी करी जा रहा इस करके हजूर ने सानू व्यापारी कह के सदा दिंद क्या वणज परो वण जा रहे हो वखर लियो संभाल तैसी वस्त विसाही है जैसी निभ है नाल और क्या अगर शाह सुजान है लैसी वस्त संभाल मतलब तू समझे भी मैं जो मर्जी इकट्ठा कर लवा पर सियाणा बालकू शाह बड़ी चंगी तरह जानता भी जेडे तू कर्म किए ने यह खोटे ने कि खरे इस करके हजूर समझाते हैं कि भाई रे राम कहो चित लाए हर दस वखर लै चलो शव देखे पति आए जिन्ना रास ना सच है क्यों तिना सुख होए खोटा वणज वणजे मन तन खोटा होए फाही फाथे मिर्ग ज्यों दूख कणो नित रोए जिस मकान ते सौदा खरा ना बिके खोटा बिके पैसे असी खरे सौदे दे देईए पर वस्तु सानू मिलावट वाली मिले जदों किसी उस दुकान का स्टोर का मालिक भी राह पानी लंघता होवे ना असीं कहिंदे आ वेखो खोटी दुकान का खोटा मालिक जांदा है सौदा खोटा सी पर मालिक भी खोटा हो गया क्योंकि वेचदा खोट है उस बंदे नूं वेखदिआं सार उहदी बेईमानी का चेता आ जांदा है पर बंदा बहुत ईमानदार होवे ते लंघ रिहा होवे उहदे खरे सौदे करके उस बंदे की ईमानदारी की तस्वीर सामने उभर आउंदी असीं कहिंदे वेखो ये उस दुकान का मालिक है जितों सौदा माड़ा नहीं मिलता जितों वस्तु बड़ी खरी मिलती है चंगयाई करके उस बंदे दे जीवन नाल चंगयाई जुड़ गई और उहदी तस्वीर भी चंगी बन गई दाता रखते ने बंदिया वणज सुआसां दी पूंजी खर्च के वह करी भी तू संसार दे अंदर विचरदिआं होइआं माण पा सके इसे करके कह सच्चा मार्ग चलदिआं उस्तत करे जहान यह ना होवे कबीर साहब जी ने जिवें कहा कबीर साकत दे सूकर भला राख आशा गांव वो साकत बपुरा मर गया कोई न लै है नौ भी तेरी जिंदगी इन्नी मंदहाली होवे भी तेरे चले जाने तो बाद सूर नालों भी तैनू भैड़ा मनिया जाए जीवन ऐसा जीवी भी तेरे जीवन की तस्वीर पर पुकारियां दे विच गिणी जाए सुगुरु के प्यार वाले असी अपने इतिहास के पन्नों के उत्तों ऐसे ही परोपकारियों की गाथा जो पढ़ते हैं इतिहास का मतलब ये है कि जिन्होंने बाणी को कमाया गुरबाणी के असूलों से पहला दिता सतगुरु के शब्द न जुड़ के अपनी जिंदगी को सवारिया भी सचमुच एक गुरसिख का जीवन कैसा होता है ऐसे बेअंत गुरसिखा का जीवन साढ़े इतिहास के पन्नों के उत्ते सुनहरी अखर लिखा गया है आने वाले वक्त में सांझ पाने की कोशिश करा होइयां भुलां चुकां दी खिमा गुरु ग्रंथ साहिब बख्शण सभनां दा धन्नवाद फतेह।